इन दरवाजों के पीछे कुछ ऐसी प्रजातियां हैं जिनसे तुम लड़ना सीखने वाले हो। भयानक टेरर। बंद करोगे? बड़बड़िए मोटे भालू। आज तुम सीखोगे बचाव करना। चलो। देखा जाए तो ढाल तुम्हारा सबसे अहम औजार है। अगर कभी एक हथियार और ढाल के बीच चुनना पड़े, रफ नट डब शोर। ज्यादा से ज्यादा शोर करो ताकि ड्रैगन का निशाना भटक जाए। अव्वल हत्यारा एक ही होगा। क्या? लगता है अब सिर्फ तुम और मैं बचे, है ना? नहीं, सिर्फ मैं। यहाँ देखो। मर गया।